राम राम मित्रांनो एंड वेलकम बैक गाइस। आज हम बनाने वाले हैं पोपटी। तो जैसे कि आप मटका देख सकते हो तो इससे आपको अंदाज़ा आया ही होगा। तो लास्ट टाइम मैंने बोला था कि जल्दी हम हमारा एक नया डिश बनाएंगे। तो एक्चुअली नया नहीं है बट या दिस इज़ वेरी कीन डिश जो सब बनाना चाहते हैं अपने लाइफ में। एंड इट इज़ वेरी सिंपल एंड मैं आपको दिखाऊंगा कि इसको कैसे बनाते हैं। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो फर्स्टली हमारे पास इंग्रेडिएंट्स आज कम है बिकॉज यहाँ पे अपना घर अभी तक बना नहीं है। तो बेसिक इंग्रेडिएंट्स है मिर्ची, आलू, एग्स, कुछ आला जिंजर, फिर इसमें नमक है, कुछ मसाले हैं एंड बाकी के दो तीन चीज़ें हैं वो हम खुद फार्म से कलेक्ट करेंगे अभी डायरेक्टली फ्रेश। तो वो भी मैं आपको दिखाता हूँ एंड मेन मतलब चिकन। तो इसको फटाफट मैरिनेट करते हैं सब्जियाँ कलेक्ट करके एंड लेट्स गो। पहले कुछ सब्जियाँ कलेक्ट करते हैं। तो ये सब बेसिक सब्जियाँ है, ये आपको पता होंगी। जैसे कि ये आप देख सकते हैं तूर की सेंग है। ये आर मस्ट नीडेड अगर आप पोपटी बना रहे हो तो इसको हम कुछ निकाल लेते हैं। फ्रेश फ्रेश आई गेस एवढा रेडी नहीं है। और ये वीडियो थोड़ा अभी इसके बाद हम थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे बिकॉज मेरे को इसमें बहुत बोरिंग होता है। अभी नेक्स्ट पार्ट है हमारा ये वाले सेंग। ये आपको देखे जाने वाने रहेंगे। ये ग्रीन भी आते हैं, ये पिंक भी आता है। तो इसे भी हम यूज़ करने वाले हैं। ये ट्रस्ट में कैसे इसको आप सिर्फ बॉईल करके भी खाओगे तो काफ़ी टेस्टी लगते हैं। थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी, अगर आपको पसंद है तो घी डाल सकते हो आप। एंड उसको आप डायरेक्टली खोल के खा सकते हो। इसमें के बीन्स बहुत पौष्टिक रहता है, लाइक हाई इन प्रोटीन। तो वी आर बैक। तो मेक श्योर कि आप ये सब्जियां अच्छे से धो ले पहले एंड बाद में ही यूज़ करें। तो हम इसे फटाक के धो के आते हैं। हाँ तो पॉज करू शकतो वीडियो। तो जो अभी हम शुरू करेंगे इसका मैरिनेशन प्रोसेस सिंपल, जैसे हम घर पे चिकन बनाते हैं वैसे ही। पहले अपने स्वाद अनुसार अपना नमक डालिए। आई गेस इतना काफ़ी नहीं रहेगा, थोड़ा और डालना पड़ेगा। फिर हम डालेंगे इसमें लेमन। हाफ स्लाइस लेमन का। इसको डाल देंगे हम मटके में स्मेल और फ्लेवर के लिए। ओके, नेक्स्ट स्टेप आएगा। हम इसको थोड़ा स्पाइसी करना चाहते हैं तो इसमें हम थोड़ा सा हरा मिर्च और मसाला यूज़ करेंगे। पहले हरा मिर्च को पीस लेते हैं। भाई सा कॉल आलाय। तो हम पीस लेते हैं पहले मिर्चियाँ ताकि थोड़ा स्पाइसी हो जाए। एंड आप जो भी अमाउंट ऑफ स्पाइसीनेस बना चाहते हो वो ज़्यादा रखना बिकॉज इसमें आलू आने वाला है, फिर इसमें शेंग भी आने वाला, बीन्स भी आने वाले हैं। तो मेक श्योर कि थोड़ा स्पाइसीनेस ज़्यादा रखें, नहीं तो आपको फीका लगेगा। तो लेट्स क्रश दिस। हाँ, इसके साथ आधा भी मिक्स करेंगे। तो गाइज़ अपना क्रश तैयार हो चुका है, आप देख सकते हो। और करोगे तो बेटर रहेगा बट एनीवेज मेरे को थोड़ा वो मिर्ची जब डाल के नीचे आता है तो अच्छा लगता है। तो लेट्स मिक्स। ओके, अभी हम डालेंगे थोड़ा सा मसाला एंड हल्दी। तो मसाला आप
आपको जैसा चाहिए, मिर्ची पाउडर है, जैसे आपको चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हो। मैं ज़्यादा नहीं डाल रहा हूँ बिकॉज ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा मेरे हिसाब से। थोड़ा सा हल्दी। एंड अभी इसको हम करेंगे मोटा टोटा काला बजे तक। आलू भी इसी में क्रश करते हैं ताकि अच्छे से मैरिनेट हो जाए। मेक श्योर कि आप आलू के छोटे स्लाइस करें, नहीं तो वो पकता नहीं है। अभी इसको मिक्स कर लेते हैं। अभी इसको मिक्स कर लेते हैं। पॉज। तो ये भांडा ज़रा छोटा पड़ रहा है तो अपन ज़रा बड़े भांडे में डाल लेते हैं इसको। ये हो गया शिफ्ट। हमारी दूसरी कोंबड़ी आ गई, उसको भी एक दिन काट के डाल देंगे इसमें। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। ऑयल है, ऐसा पानी नहीं। दारू दारू? हाँ दारू नहीं है, कौन बोला दारू? हेलो गाइस, आज हम बनाने वाले हैं पोपटी। पोपटी क्या बोलते हैं? पोपटी। तो ये है हमारा जो दोस्त जो हमेशा लास्ट मोमेंट अपने लिए मदद करता है। हम भूल गए थे एक मसाला। अभी कार नहीं, कैमरा नसल चालू डाला। चालू है ना भोसडीचा? sorry। पोपटी। तो अभी हम डालेंगे इसमें गरम मसाला। पोपटी। गरम मसाला है कोणता आहे रे? गरम मसाला एव्हरेस्ट आहे। त्याचा सिक्रेट दाखव त्याला, कुठे ठेवलाय तू? मस्त है। बस बस हमने डाल दिया गरम मसाला। अब ये भी आप आपके साथ स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। गाढ़ के हिसाब से, गाढ़ में कितना गुड़ उसके हिसाब से। टमाटर चिकन अच्छा तू आलस नहीं तो मैं हमने दोनों के हिसाब से लाया था कहीं चिकन, ये तीसरा आ गया खाने को। कोई बात नहीं, अभी हम जाएंगे प्रभाकर में और खाएंगे चिकन फ्राइड राइस इसके बाद। वो पार्टी कट करायचं या फालतूगिरी या चिकन फ्राइड राइस वाली बकवास वाटते भाई, चीप। हम लोग जाएंगे और खाएंगे शाही पुलाव। तो चिकन छोड़ देते मैरिनेशन के लिए एंड चलते हमारे एक मेन इंग्रेडिएंट जो पोपटी के लिए ज़रूरी रहता है। तो लेट्स गो। उसको बुराड़ा कहते हैं। जूम कर। तो गाइस जो पौधे के बारे में हम बात कर रहे थे वो ये है, इसको बुराड़ा कहते हैं। आपको कहीं पे भी जंगल में मिल जाएगा एंड ये हम सिर्फ पोपटी बनाते वक्त यूज़ नहीं करने वाले, आपको ये लाइफ टाइम बहुत हेल्पफुल रहने वाला है। तो अच्छे से सुनिएगा। अगर आपको कोई भी बी स्टिंग कर रहा है या फिर कोई बी स्टिंग यानी कि मधुमक्खी भी काट रही है तो उसके स्टिंग निकालने के बाद आपको बहुत सी सूजन होती है एंड आपको बहुत जलन होती है। तो मेक श्योर आप ये पत्ता ढूंढे, आपको कहीं पे भी रोड साइड मिल जाएगा या फिर इवन आपके ट्रैक में भी मिल जाएगा। इसको पकड़ना है, क्रश करना है, इसका जूस निकालना है एंड आपको वो स्टिंग के ऊपर डालना है। विदिन 5 मिनट्स आपका स्टिंग का जो दर्द है और स्वेलिंग है कम होना स्टार्ट हो जाएगा एंड आपको जलन बिल्कुल महसूस नहीं होगी। तो लेट्स गो, लेट्स कंटिन्यू और पोपटी का पार्ट एंड लेट्स कंटिन्यू। इसके लिए हम कलेक्ट करेंगे पैकिंग के लिए एंड उसका कुशनिंग बनाना है हमें पॉट में रख के एंड इसका एक अलग टेस्ट आता है एंड ये काफ़ी मेडिसिनल रहता है। तो पैक हमने काफ़ी सारे पत्ते कलेक्ट कर लिए बुराड़े के एंड अभी हम इसको स्टफ़ करेंगे नीचे बेस में। ज़्यादा भी नहीं करेंगे बिकॉज मेन अपने को टॉप पे लगने वाले है। उसका रीज़न ऐसा है, ऐसा वो छाटू मधी मधी कशाला करते। बैक हमने काफ़ी सारे पत्ते कलेक्ट कर लिए, आप देख सकते हैं। तो इसको थोड़े से आधे पत्ते हम नीचे स्टफ़ करेंगे बिकॉज बीस रहना चाहिए एंड ज़्यादा करके हमें ऊपर रखना है ऊपर बिकॉज इसको हम भरने के बाद इस पर हम पैक करके इसको उल्टा करने वाले।
तो इसीलिए मेक श्योर आपके पत्ते ज़्यादा ऊपर स्टफ करने के लिए रहे। डन। अभी हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, पानी इसलिए ताकि अच्छा स्टीम जनरेट हो। ओके डन। अभी हम डालेंगे तोड़े हुए बीन्स। बीन्स खाली टाकायला पाहिजे होते का रे? नाही बरोबर आहे, पाला टाकला सांग. थोड़े से बीन्स रखेंगे ऊपर डालने के लिए। सो अभी हम डालेंगे थोड़ा सा नमक वापस से। इसके बाद डालेंगे हम अंडे। अंडों के बाद मेक श्योर कि वापस आप इसको बीन से करें ताकि अंडे हिले ना और ब्रेक ना हो। थोड़ा सा मटेरियल हमारा कम पड़ रहा है बट नेवर माइंड, ऑलवेज स्टफ द पॉट अच्छे से ताकि उसमें हीट अच्छी तरह से बनी रहे। तो ये सब डालने के बाद वापस से थोड़ा सा नमक ऊपर से। थोड़ा सा टर्मरिक। थोड़ा सा मिर्ची पाउडर। अभी हम इसको वापस स्टफ करेंगे थोड़े से पत्तों से। नो, उसके पहले हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। थोड़ा सा गीला करने के बाद स्टफिंग विद लीव्स। अभी हम डालेंगे हमारा चिकन। उससे पहले थोड़ा सा बस बस, अरे बस. अभी मेन चीज़ हमारा चिकन, इसको अच्छे से स्टफ़ करो। आवाज थांब रे.
जैसे कि आप देख सकते हो हमने स्टफ़ कर लिया है। अब इसको वापस से पैक करना है सेम लीव से। आप केले का पत्ता यूज़ कर सकते हो, आप बुराड़ा का भी यूज़ कर सकते हो, अप टू यू। ठीक है, तो इसको वापस से हम ढेर सारे पत्ते लाते हैं, इसको स्टफ़ करके पैक कर देंगे। कवर करणार त्याला परत लीव्सनी एक लेअर लीव्सची टाका, जेणेकरून तुमचे बीन्स आणि चिकन परत सेपरेट होईल। डन। आता आपण टाकूया, अभी हम डाल रहे हैं मीट। लय खारट होईल नाही का नाही? बरोबर आहे। मीठ आपण टाकलेलं आहे। आता परत आपण कवर करूया बुराडाने। आता हे फायनल असणार आहे, तर तुम्ही कसंही स्टफ करू शकता, फक्त पॅक करायचं आहे। तरी पण कमी पडतात, पण ठीक आहे। आता आपण टाकूया याच्यामध्ये शेंगा, चवली हिंदी मराठी मिक्स जाऊ दे भाई। तर आपला फुल पॅक झालेला आहे बुराडाने आता आपला पॉट। आपण आता करणार होतो कवर। हे आहे साधं वीटचं पीठ, तुम्ही ॲल्युमिनियम फॉईल यूज करा, तुम्ही जे पाहिजे ते मटेरियल यूज करून त्याला सील करू शकता। तुम्ही क्ले सॉईल पण वापरू शकता, पण आपल्याला एवढी मेहनत घ्यायची नव्हती, तर आपण पीठ वापरतोय। याला व्यवस्थित सील करा। बस काटते। तो चलो गाइस, अभी हम इसको डालते हैं भट्टी में और देखते हैं कैसे बनता है। ये तैयारी करते हैं इसका भट्टी। तो मेक श्योर आप थोड़ा नीचे एक लेयर रखें अच्छा, ताकि ये थोड़ा इसमें कुछ पत्थर वगैरह ना जाए या फटे ना। तो इसको अब हम अपसाइड डाउन करेंगे। 1 2 3 गो। हो गया, तो ये सेट है। एंड अभी हम इसको करेंगे कवर ढेर सारी लकड़ियों से एंड भूसे से। तो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं अभी हमारा सेटअप रेडी है। इसके अंदर हमारा पोपटी है एंड अभी हम इसको लकड़ियों से कवर कर चुके हैं। अभी हम इसको कवर करेंगे भूसे से, ताकि अंदर अच्छी हीट बने और अच्छा ओवन की तरह भट्टी बन जाए। तो लेट्स डू इट, कवर इट विद भूसा। मदद करना खाशील फक्त काय चिकन। वीडियो में आ रहा है गाइस, ये दोनों गाली देके भूसे से कवर कर रहे हैं। होली जैसा बना रहे हैं। होली जैसा बना रहे गाइस। थोड़ा दाब पिंडा ना उनका। तो लेट्स गो। अब हम हमारा फाइनल काम, जो मेरे को सबसे ज़्यादा पसंद है, आग लगाना। लाग गई। चलो तो फाइनली गाइस, अभी हमारा ये कुक हो रहा है, तो वेट करिए एंड देखते रहिए। हमें ज़रूरत है और फ्यूल की, हम इसको कवर करते रहेंगे ये भूसे से। अगर आपके पास कोयला या कोयला यानी कि कोल है और लकड़ियाँ है तो बेटर यूज़ दैट, ज़्यादा हीट मिलेगा उससे एंड इतना ज़्यादा भूसा यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये थोड़ा सा अंदर जो हुआ है उसको वैसे ही रखेंगे और इसको कवर करेंगे, ताकि अंदर का हीट ट्रैप रहे उसमें। तो गाइस, ये सब होता रहेगा, तब तक हम कुछ अनबॉक्स करते हैं। मेरे कुछ दोस्तों ने कुछ चीज़ें भिजवाई है, तो सो थैंक्स। दिस इज़ सेंड बाय मानसी मानिक, मेरी बेस्ट फ्रेंड। उसने जैसे उसको पता चला कि मैंने वॉक स्टार्ट किया है, उसने मेरे लिए माइक भेजा है। वैसे भी ज़रूरत नहीं थी,
बट ठीक है, थैंक्स अलॉट मानसी, शी इज़ माई बेस्ट फ्रेंड। एंड क्या बताऊँ, इसकी स्टोरी आपको आगे तो मैं आपको बताते रहूँगा, जिनको पता है उनको पता है। और इसमें है, ये है डिजिटेक का वायरलेस माइक्रोफोन सिस्टम। इसमें है, ठीक है, मैनुअल, वो ये पैड मिला है जिसको हम रखेंगे, फिर ये केबल, ये माइक, वो इस पर एक अच्छा टोपा भी है और इसका ये कनेक्टर है। तो आई गेस ये पूरा वायरलेस नहीं है, इसको हमें प्लग इन करना पड़ेगा हमारे आईफोन में एंड फिर ये चालू होगा। लेट्स सी कैसे वर्क करता है। हम कर ला रहे कनेक्ट करने के लिए, तो आई गेस आपको आवाज़ अच्छे से आ रही है। होपफुली ये काफ़ी हेल्पफुल चीज़ है। तो अभी हम इसको कहीं पे भी पिन करेंगे, इवन हम ट्रैक्टर पे बैठे रहेंगे तो भी ये आपको मेरा आवाज़ क्लियर आता रहेगा। तो थैंक यू मानसी सो मच। मैं आपको अगले वीडियो में बहुत सारी चीज़ें बताऊंगा मानसी के बारे में। लेट्स गो। तो अभी हम इसको करेंगे फाइनली उल्टा। ठीक? तसा नको करू, हाताने कर कपड्याने. ए नको नको नको. मेन चूज देखो कि कितना गंदगी हो रहा है। आई गेस ये कुकिंग वाला चीज़ है ना, जिसके पास 10-12 नौकर है वही करे भाई। ये तो सब छुदाब चीज़ें है। मेरा आई गेस लास्ट वीडियो है ये कुकिंग के लिए, अगली बार से सिर्फ बख्शोदी। आज मैं सोच रहा हूँ प्लीज़ गाइस मेरे को गैम्बलिंग के अच्छे प्लेटफॉर्म्स बोल दो। अगली बार हमारे हर वीडियो की शुरुआत हम गैम्बलिंग के एक ट्रिक से करेंगे या फिर गैम्बलिंग के एक गेम से करेंगे। तो लेट्स स्टार्ट विद आवर न्यू वीडियोस विद गैम्बलिंग। ये सब भाई चुतिया है भाई, बहुत टाइम लगता है। इससे अच्छा तो मैं होटल जाके खा लूँ। ये अभी हम हमारा दोस्त के लिए पूछ रहे हैं तो वो हमारा एक काम कर दे। 1 सेकंड में उछला ना गाइस इसने। उछला ना, ये देखो, हाँ ऐसा ऐसा चाहिए भाई, जिगर वाला बंदा। आई गेस एकदम तगड़ा पक चुका है गाइस। अभी हम इसको करेंगे हमारे ओरिजिनल जगह पे शिफ्ट। उसमें से धुआं निकल रहा है, थोड़ा सा राहू दे होना चाहिए, नको काढूस। हम इसको ये देखो गाइस, इकडे इकडे असं नाही, बाजूला कर ना, काढ ना। नको काय होता रिॲक्शन परत। नाही चांगला होता चांगला होता. स्मेल तो काफ़ी तगड़ा है गाइस। अभी हम थोड़ा सा इसको ऐसे ही रखेंगे, थोड़ा सा स्टीम होने देंगे जैसे हम प्रेशर कुकर में रखते हैं। तो वेट फॉर 5 मिनट्स, थोड़ा सा स्टीम होने दो एंड देन इसका सील निकालो। ओपन इट, इसको करेंगे हम अनबॉक्सिंग। जो खुशबू आ रही है क्या बताओ गाइस। ओ ये आप देख सकते हो अंदर क्या तगड़ा हो गया, ये श्रिंक हो गया पूरा एक जैसा हो गया। वो काफ़ी गर्म है भाई। अभी हम करेंगे इसको अपसाइड डाउन। ये करणं बंद. अपसाइड डाउन। हाँ अजून आहे शिजला. करावं हे दाखव, हे दाखव, आतलं दाखव. खत्म. चूल। बोला था तो गाइस आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर एंड इसका पका हुआ स्टाइल एकदम क्या बोले जंगली स्टाइल में पका हुआ है, तो खाने में भी उतना ही मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सुपर टेस्टी है। इसका जो टेक्सचर है, इसका जो फ्लेवर है काफ़ी डिफरेंट है जो रोज़ चिकन हम खाते हैं उससे। आई विल सजेस्ट मेक श्योर आप इसे बना के ट्राई कीजिए, बहुत मज़ा आएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। काफ़ी मज़ा आया आपको एंटरटेन करके एंड थैंक्स मानसी फॉर दिस लवली माइक। काफ़ी तगड़ा वॉइस है इसका। थैंक यू सो मच, लव यू गाइस, लव यू मानसी, बाय, टेक केयर।